सभी भाइयों को गोदारा डेयरी फार्म की तरफ से राम राम। जो ये गाय आप देख रहे हो स्क्रीन पे, दूसरे ब्यांत की है। अभी तक 10-12 दिन तक कच्ची है। पहले ब्यांत में इसने 20 किलो दूध दिया है। अब की बार उम्मीद यही है कि ये गाय कम से कम 23-24 किलो दूध की रहेगी। अभी तक इसमें डिलीवरी में 10 दिन 15 दिन तो पेंडिंग है। जिसी भाई को लेनी हो तो वो हमसे संपर्क कर सकता है। नंबर आप स्क्रीन पे देख सकते हो।